Good morning, students. Today we are going to perform the first experiment of chemistry. Class 9th भी हम यहाँ पर बात करेंगे. Chapter number 2 जिसका नाम था Is Matter Around Us Pure? We have studied about the various types of mixture in the chapter. Theory part we have covered during the chapter and today we are going to perform the experiment. As you can see that is written on a board. We can see the aim of the experiment is to prepare true solution of soluble salt, a suspension of soil and colloidal solution of starch in water. And after preparing all three mixtures, we will distinguish between them on the basis of various properties. As you can see on board, we will compare the size of the particle, solute we can say simply, and their transparency and the Tyndall effect shown by them, or we can say stability, or when we will do the filtration, we'll see that residue is left or not on the filter paper. Clear? So let's start the experiment. First we will prepare three mixtures. True solution, as we all know that the particle size is less than 1 nanometer, and in case of colloidal solution the particle size is greater than 1 nanometer but less than 100 nanometer, and in case of suspension the size of the particle is greater than 100 nanometer. All in all the properties are different only because of the size of the particle, because all property depends on that only. If the particle size are very small, they will not be visible to us. If the particle size is very small, the solution will be stable, it will not show the Tyndall effect and no residue will be left on the filter paper. Clear? Let us start the experiment. First let's see the requirements. We are having three beakers. They are filled with the water, not filled up to the top. Some water is there and we have three samples. First, as we can see, this sample is of soluble salt, zinc sulfate salt humne yahan par liya hai, which is soluble in water. Second sample is of starch. With the help of that we'll prepare the colloidal solution, and the third sample is of sand. We will prepare the suspension with the help of this sample. Now we are going to dissolve these three things into the water and we will see that what is soluble and what is not soluble. Actually two other things are visible to you. This one is spatula, which is used to take chemical or substances in a particular amount. We will take the sample and we will dissolve in water. And on the other side, you can see this is the spatula which is used to stir the solution or which is used to dissolve the substance in the solvent. So now let us see. Okay, let us take the first sample. This is the zinc sulfate that we are going to add in the water, and with the help of this we will prepare the true solution of this zinc sulfate solution. Okay, now we are going to dissolve this substance and we'll see that it will be completely soluble in the water. And on the second side, we have another sample of starch which we are going to add in the water. And with the help of this, we are going to prepare colloidal solution. Colloidal solution, they look like homogeneous but actually they are heterogeneous. As you can see in the beaker, we have taken much amount of substances, so some is soluble and you know some is at the bottom. And the third sample is of sand that we are going to add in the water, and as you can see now we are going to dissolve this. See, we are having three beakers. The beaker number 1 in which true solution is present, beaker number 2 in which colloidal solution is present, and beaker number 3 in which suspension is present. You can see all these three beakers and khud se hi aap dekh sakte hain ki tino mein hi bahut zyada difference nazar aa raha hai. Samne beaker rakhe hue hain, as you can see. Now let us have look on the properties. Firstly, if we compare the size of the particle in this beaker, देखो बेटा कुछ थोड़ा सा सॉल्ट अभी नीचे है जो अनडिजोल्व है, कुछ अमाउंट जो है वो उसकी डिजोल्व हो चुकी है, ठीक है. पार्टिकल ऑफ द सॉल्ट दैट आर डिजोल्व इज नॉट विजिबल इन दिस फेज. इन दिस फेज द पार्टिकल्स आर नॉट विजिबल टू अस, दिस इज ट्रांसपेरेंट. एंड इन दिस केस देखो थोड़ा सा ये मिल्की कलर आपको नजर आ रहा है इसमें.
मिल्की कलर क्यों नजर आ रहा है? ट्रांसपेरेंट नहीं है, दिस इज ट्रांसल्यूसेंट. ट्रांसल्यूसेंट दैट मीन्स समवट इज विजिबल एंड समवट इज नॉट विजिबल. दैट मीन्स एग्जैक्टली इट इज नॉट ओपेक एंड एग्जैक्टली इट इज नॉट ट्रांसपेरेंट बट ट्रांसल्यूसेंट. एंड इन द थर्ड वन वी कैन सी बहुत डार्क नजर आ रहा है आपको, ये ओपेक है, इसमें से आर पार आप नहीं देख सकते हो. क्लियरली विजिबल फ्रॉम दिस सॉल्यूशन, थोड़ा बहुत दिख जाता है ट्रांसल्यूसेंट कोलोइडल सॉल्यूशन से, और इसके आर पार आपको कुछ भी नजर नहीं आता. दैट मीन्स ये ओपेक है, सबसे पहली बात. और दूसरी, अगर मैं बात करूं पार्टिकल्स की, तो पार्टिकल इसमें नजर नहीं आ रहे हैं. इसमें थोड़ा बहुत आपको दिख रहे हैं, बट एक्चुअली एग्जैक्ट पार्टिकल्स नजर नहीं आते कि कहां प्रेजेंट है. और अगर हम बात करें सस्पेंशन की, तो सैंड के पार्टिकल्स हमें क्लियरली विजिबल है. दैट मीन्स पार्टिकल साइज जो है वो लार्ज है. अगर आप इन तीनों का कंपेयर करते हो, तो सबसे बड़े साइज पार्टिकल इस सस्पेंशन में प्रेजेंट होते हैं. क्लियर. अब अगर हम बात करें टिंडल इफेक्ट की, पार्टिकल साइज इज वेरी स्मॉल. इफ वी पास द बीम ऑफ लाइट फ्रॉम दिस, द बीम ऑफ लाइट विल नॉट बी डेविएटेड फ्रॉम इट्स पाथ. दैट मीन्स देखो, एक्चुअली डेविएशन होता किसकी वजह से है? पार्टिकल साइज की वजह से. अब अगर पार्टिकल के साइज बहुत छोटे हैं, तो जो बीम है उसके पाथ पे कोई फर्क नहीं पड़ेगा, वो स्ट्रेट चली जाएगी. लेकिन अगर बात करें कोलोइडल सॉल्यूशन की और सस्पेंशन की, तो इनमें जो पार्टिकल का साइज है, द साइज ऑफ द पार्टिकल इन केस ऑफ कोलोइडल एंड सस्पेंशन इज लार्ज. दैट इज वाई द पाथ ऑफ द लाइट विल बी डेविएटेड. दैट मीन्स द लाइट विल बी स्कैटर्ड बाई द कोलोइडल सॉल्यूशन एंड सस्पेंशन. दैट मीन्स दे विल शो द टिंडल इफेक्ट, बट ट्रू सॉल्यूशन विल नॉट गोइंग टू शो द टिंडल इफेक्ट, बिकॉज द साइज ऑफ द पार्टिकल इज वेरी स्मॉल एंड दैट इज लेस देन 1 नैनोमीटर. सो दिस इज द प्रॉपर्टी, डिस्टिंग्विश हमने कर लिया. नाउ देयर इज वन मोर थिंग व्हाट आई एम गोइंग टू टेल यू इज, we can see in this case the particles are soluble to the soluble in the water. That means particles do not settle down even when we kept it undisturbed. But agar hum baat kare suspension ki, to dheere dheere after some time agar aap dekhoge isko, to sand ke particles jo hai wo niche settle down ho jate hain. इसका मतलब अलग अलग दो फेज बन जाते हैं, यानी कि ये हेट्रोजीनियस है, कोलोइडल भी हेट्रोजीनियस है, लेकिन इसके अंदर आपको पार्टिकल सेटल डाउन होते हुए नजर नहीं आते. दिस इज क्वाइट स्टेबल. इन ट्रू सॉल्यूशन एंड कोलोइडल सॉल्यूशन बोथ आर स्टेबल, बट सस्पेंशन इज अनस्टेबल, क्योंकि पार्टिकल्स जो है वो नीचे सेटल डाउन हो जाते हैं आफ्टर सम टाइम, जब आप इसको अनडिस्टर्ब रखोगे तब. ठीक है. अब एक प्रॉपर्टी है हमारे पास, वो है फिल्ट्रेशन की. हम तीनों को बारी बारी से फिल्टर करके देखेंगे एंड वी विल सी दैट व्हाट रेजिड्यू इज लेफ्ट ऑन द फिल्टर पेपर. एज यू कैन सी द सेटअप, वी हैव फिल्टर पेपर दैट इज यू नो प्लेस इन फनल, एंड फनल को हमने एक कॉनिकल फ्लास्क के ऊपर रख दिया है. अब हम इसको फिल्टर करके देखेंगे तीनों मिक्सचर को वन बाय वन. क्लियर. अब हम बात करेंगे सबसे पहले ट्रू सॉल्यूशन की. ट्रू सॉल्यूशन में हमने कहा पार्टिकल साइज बहुत छोटा है, तो जब आप इसको फिल्टर करोगे तो सारे ही पार्टिकल जो है वो फिल्टर पेपर से पास आउट हो जाएंगे. देयर विल बी नो रेजिड्यू लेफ्ट ऑन द फिल्टर पेपर. सो लेट अस सी व्हाट विल हैपन. आई एम जस्ट डूइंग द फिल्ट्रेशन ऑफ ट्रू सॉल्यूशन. जो फिल्टर पेपर पे रह जाएगा विल से दैट इट इज रेजिड्यू, और जो नीचे आ जाता है फ्लास्क में हमारे पास, उसको हम फिल्ट्रेट कहते हैं. तो फिल्ट्रेट में आप देखोगे पूरा का पूरा सॉल्यूशन जो है वो एज फिल्ट्रेट नीचे आ गया है, और फिल्ट्रेशन करने के बाद रेजिड्यू फिल्टर पेपर में कुछ नहीं बचा है. एज यू कैन सी, आप देख सकते हैं देयर इज नो रेजिड्यू, कुछ भी नहीं है इस फिल्टर पेपर के ऊपर. देयर इज नो रेजिड्यू एज यू कैन सी. दैट मीन्स सोल्यूट एंड सोलवेंट दोनों के ही पार्टिकल्स जो है वो कंप्लीटली पास आउट हो गए हैं फिल्टर पेपर से. उनका साइज इतना छोटा था कि पार्टिकल्स जो थे वो फिल्टर पेपर से भी पास हो गए हैं. अब कोलोइडल सॉल्यूशन को हम एक बार फिल्टर करके देखते हैं. इसके पार्टिकल्स भी छोटे ना स्मॉल होते हैं टू पास थ्रू द फिल्टर पेपर, एंड यू विल सी दैट देयर विल बी नो रेजिड्यू ऑन द फिल्टर पेपर. थोड़ा ही ले लेते हैं. ठीक है, विल सी दैट देयर इज नो रेजिड्यू. आप धीरे धीरे ये फिल्टर हो रहे हैं, फिल्ट्रेट जो है वो नीचे पास आउट हो जाएगा और ऊपर रेजिड्यू, अगर साइज बड़ा है पार्टिकल्स का तो रेजिड्यू ऊपर रह जाएगा, अदरवाइज देयर विल बी नो रेजिड्यू. एंड इट इज डन आई थिंक. यस, एज यू कैन सी देयर इज नो रेजिड्यू. दैट मीन्स पार्टिकल्स जो थे वो पास हो गए हैं फिल्टर पेपर से. नाउ लेट अस सी इन केस ऑफ सस्पेंशन. इन केस ऑफ सस्पेंशन क्या लिया हुआ था हमने? सैंड ली हुई है वाटर के अंदर, एंड वी विल चेक इज एनीथिंग लेफ्ट ऑन द फिल्टर पेपर और नॉट.
धीरे धीरे ये फिल्ट्रेशन होगा, क्योंकि सैंड के पार्टिकल्स का साइज बड़ा है, थोड़ा सा टाइम ले सकता है ये फिल्टर होने में. एंड वी विल सी दैट सैंड पार्टिकल्स विल रिमेन ऑन फिल्टर पेपर एज रेजिड्यू एंड वॉटर विल पास आउट फ्रॉम दिस एज फिल्ट्रेट. साइज पार्टिकल साइज काफी बड़ा है तो थोड़ा सा टाइम भी लग रहा है इसको फिल्टर होने में. एंड आई थिंक आपको नजर आ गया होगा, फोकस करेंगे थोड़ा सा, आपको नजर आ गया होगा कि सैंड के जो पार्टिकल्स है वो फिल्टर पेपर पर ही रह गए हैं और वाटर जो है वो नीचे पास आउट हो गया है. क्यों? क्योंकि सैंड पार्टिकल्स का साइज जो था वो बड़ा है, इसलिए वो फिल्टर पेपर से पास नहीं हो पाया. सो दिस वॉज द एक्सपेरिमेंट, दिस वॉज द एक्सपेरिमेंट दैट वी परफॉर्म टूडे. अगेन आई एम टेलिंग यू द एम ऑफ द एक्सपेरिमेंट वॉज टू प्रिपेयर द थ्री टाइप्स ऑफ मिक्सचर, ड्यू सोल्यूशन, कोरोडर सोल्यूशन एंड सस्पेंशन, एंड डिस्टिंग्यूश बिटवीन दैम ऑन द बेसिस ऑफ सम प्रॉपर्टीज, पार्टिकल साइज, ट्रांसपेरेंसी, थिनल इफेक्ट, स्टेबिलिटी एंड फिल्ट्रेशन. दैट्स ऑल फॉर टूडे फॉर दिस एक्सपेरिमेंट. थैंक्स फॉर वॉचिंग टिल एंड. आई होप आपको ये प्रैक्टिकल समझ में आ गया होगा. अगले वीडियो में अगले प्रैक्टिकल्स के साथ मिलेंगे, तब तक के लिए गुड बाय, थैंक्स फॉर वॉचिंग.